हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पराकारो में आपका स्वागत है। आज हम रिव्यू करने वाले एंड्रॉयड ऑटो कैसे कनेक्ट करें। आज हमारे पास है टाटा टियागो का वेरिएंट एक्सजेड टॉप सेकंड टॉप मॉडल एक्सजेड। तो इससे चालू करते हुए भी टाटा टियागो का वीडियो मैंने डाला हुआ है, आप वीडियो देख सकते हैं। काफ़ी लोग बोलते हैं कि एंड्रॉयड ऑटो कैसे कनेक्ट होता है, कैसे नहीं। हमारे यहाँ में एंड्रॉयड मैप नेविगेशन नहीं है, तो आज हम उसकी प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले। पहले तो इसी केबल है एंड्रॉयड की केबल, हम पहले यूएसबी पोर्ट में कनेक्ट करेंगे। बाद में जो मेरा दूसरा वाला फ़ोन है उसे हम कनेक्ट कर लिया और इसे अनलॉक करते हैं। हो गया अनलॉक, डाटा ऑन, ब्लूटूथ ऑन। ब्लूटूथ कनेक्ट हो गया है। अभी एंड्रॉयड ऑटो में क्लिक करेंगे। एंड्रॉयड ऑटो स्टार्ट। गूगल मैप्स नीड यू चेंज योर लोकेशन सेटिंग। आप यहाँ गोल बटन, यहाँ ये हो गया हमारा एंड्रॉयड स्टार्ट। एंड्रॉयड ऑटो स्टार्ट करने के लिए आप एंड्रॉयड ऑटो ऐप डाउनलोड कीजिए। एंड्रॉयड ऑटो ऐप डाउनलोड किया तो सब जो आपको सामने आएगा अलाउ अलाउ कीजिए सब सेटिंग। और ये आपका मैप नेविगेशन, प्ले म्यूजिक आएगा, जियो सावन, फोन, टाटा एग्जिट, आप बाहर निकल सकते हैं, कैलेंडर, न्यूज़, पॉडकास्ट और रिमाइंडर, सेटिंग, टेलीग्राम और वेदर और काफ़ी सारे फीचर्स। और ये हमारे गूगल, हे गूगल शो द टाटा टियागो प्राइस। ओके सी। और मैप नेविगेशन, यहाँ क्लिक करते हैं आप मैप। ओ, ये इसलिए दिख रहा है क्योंकि हमने जीपीएस ऑन नहीं किया। ये हो गया हमारा जीपीएस ऑन। ये हो गया स्टार्ट। गूगल वे टू नासिक। Nashik is 3 hours and 56 minutes from your location by car in light traffic. ओके, तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू।